ये खिला रहे हो, वाह जी वाह। मेरी बेटी बहुत अच्छी। जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक न्यू अलीशान। ओ चल ओ चल ओ चल। फाइनली हमारा नाश्ता रेडी हो गया, तो हम नाश्ता जी फाइनली हमारा नाश्ता दस्तरखान पे लग गया और अब हम नाश्ता करेंगे। नाश्ता करके हम आपको बताएंगे कि नाश्ता मजे का था। ये पराठा हमारा बन गया, ये चाय बन रही है और ये सालन बन गया है। अच्छा जी, नाश्ता वगैरह हमने कर लिया है, तो नाश्ता बहुत मज़े का था। अभी चलते हैं, देखते हैं मम्मा किधर है। किधर गई है? बाजार। क्या लेने गई है मम्मा? ग्रोसरी वगैरह। अब मम्मा आएगी ना, आपने भला क्या करना है? हमने अम्मी के साथ करना है प्रैंक। ठीक है। आपने कहना है 2000 रुपये का क्या लेके आई हो, ये इधर रखो, मुझे हिसाब दो। मेरे ख्याल से अम्मी आ गई, तो ऐसे ही रहना। अभी मजा आएगा ना भिड़ो पे गई हुई थी। मैं तो इतना बोर हो रहा था। कितने दिए थे आपको? 2000। इधर आए, इधर 520 का घी आ गया। चलो ठीक है। 400 का प्याज। 400 का प्याज। बाकी पैसे किधर है? किधर है? दो पैसे फटाफट पैसे दे। अच्छा जी, नीचे चलते हैं। मुझे लगता है मेरी मामा आ गई है, तो नीचे जाकर पूछते हैं कि वो कहाँ गई हुई थी। तो जाकर पूछते हैं मामा से कि मामा जी आज फिर क्या बनाना है। तो ना फिर चलते मामा से पूछते हैं कि मामा आप कहाँ पे गई हुई थी पापा के साथ। तो फिर पूछेंगे ये भी कि खाने में आज क्या बनाना है। तो खाने में पूछेंगे, तो आज ना भाई दिल कर रहा है कुछ ना लाइट सा खाने का, कोई दाल चावल वगैरह सोच रहे हैं कि बनाए। तो मामा से पूछते हैं, पहले उनसे पूछेंगे कि क्या बनाना है। अगर वो नहीं बताएंगे तो फिर हम बताएंगे। कहाँ पे गई थी? बेटा जरा सामान ने का राशन खत्म होया से वो लैन गई था। अच्छा, तो ले आए हैं सारा हाँ सामान? जी, ले आई, सारा कुछ ले गई। अच्छा, तो अकेली गई थी आप? हाँ जी, के लिए गई थी। पापा तेरे गया नहीं, पापा तेरा पता नहीं किधर निकल गया। अच्छा, तो पापा तो ये फिर रहे हैं। पापा ये क्या कर रहे हैं? हो रहा है, अच्छा, पापा भी आए हैं। हो रहा है। चलो जी, सही हो गया। तो फिर आज का क्या सीन है? क्या खाने खुने का कुछ सीन है? ना का मछली भी खाती है, गोश्त वगैरह भी खाता नहीं, ये तो हमने खा भी लिया ना। अब ये ना हमने ना थक गए हैं, अब तो ये दिल भी नहीं कर रहा खाने का। क्या कर रहा है आज? मैं तो ये आपको कहूँगा बस नॉर्मल सी कोई चीज़, कोई दाल चावल वगैरह या दाल गोश्त चावल वगैरह। तो आप क्या कहती हैं, ये बना लें फिर? हाँ बना लो। हाँ जी पापा जी, बना लें। ठीक है। चलो जी, हम फाइनली ये हम अब बना लेंगे, जो कहेंगे वही तो पकेगा, तो फिर हम खाएंगे। तो फिर खा के फिर हम आपको बताएंगे कि ये कैसा बना है। डम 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 डम। हाँ जी, डम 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 डम। पहले डांस करो। डम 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 डम। मामा डम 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 होया। पहले डांस करो। डम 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 डम। मैं चिड़िया दे क्या है मामा? एक गल ही 1 मिलियन सब्सक्राइबर चाहिए। ਤੇ इंशाल्लाह हो ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਪਏ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਉਹ ਆ ਭੈਣਾਂ, ਬੇਟੀਆਂ, ਧੀਆਂ, ਨੋਹਾਂ, ਬੇਟੇ, ਬੇਟੀਆਂ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਭੈਣਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਗੋਂ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਭਾਂਡੇ ਹੈ ਭਾਂਡੇ ਬਣੇਵੇਂ ਸਾਰੇ ਇਹ ਸਭ ਕਰਨ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਕੀ? ਕਮੈਂਡ ਹਾਏ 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 ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਕਮੈਂਡ
ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਂਦੀ ਭਾਈ ਕੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨੇ ਤੇ ਕਰਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕੀ ਇਹ ਹੋਣਗੇ ਕੰਜ ਹੋਣਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋਣਗੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਫਿਰ ਕੁਛ ਮੈਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਨਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਸੱਸਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਖੋ ਰਿਹਾ ਬਲਕਿ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਖੋਂਦੀਆਂ ਬਲਕਿ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਲਾਈਫ ਆਪਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਸਰੂਫ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਦੋਨੋਂ ਜੀ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਨਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਫਿਰ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਉਹ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਨੇ ਉਹ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਨੋ ਹੈ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਐਸਾ ਹੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਲੈ ਗਏ ਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਫਿਲਹਾਲ ਤੇ ਮੇਰੀ ਨੋ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ अब 4-5 साल हो गए ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਕਦੀ ਨਾ ਲੜੀਆਂ ਨਾ ਕਦੀ ਕੰਮ ਤੋਂ ਨਾ कभी कुछ जॉब भी करती है वो। ठीक हो गया जी। अभी देखते हैं मामा को कहते हैं मामा जी के पास चलते हैं। और बेटा क्या हाल चाल है ठीक हो तू मैं तंग करना है तू बहुत तंग करना अल्लाह भी करी यार अब बहुत तंग करता है छोटा है प्यार भी इतना ज़्यादा है ये तंग करता है बहुत ज़्यादा तंग करता है हाँ तू तंग करी यार समझ ला दी तय तो ना कर हमें पिछों लाई जाता तो मैंने की पता लग रहा की आता है दाल बना दे दाल चावल बना रही दाल चावल हाँ बना रहे हो कितने दिन हो गए तो खा रहे गोश्त मछली वगैरह भी पड़े चला पे सो गया हाँ जी मैं मेरी अख लग गई मेरा मान पड़ना तेल अख लग गई सो गई हाँ जी तो मैं उठी है तो मैं हमें पूछना टाइम क्या है मैं 9 बज गए मैं अच्छा तो नाश्ता बना के देनी है कहना होगा नहीं हो 9 बज गए मैं नाश्ता की करना मैं हाँ जी हाँ जी ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਹੁਣ ਇਕੱਠੇ 12 ਵਜੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਾਂਗੇ मैं ऐसे करो अपनी बहू का भी नहीं वेट करती ना तेरा कर ली मैं इन्हें पहले बना के दे देनी अच्छा जी ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਜ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ ਅੱਜ ਲੇਟ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ ਕਿਉਂ 12 ਵਜੇ ਫਿਰ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ 9 ਵਜੇ ਖਾ ਲਈ ਤੇ 12 ਵਜੇ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀ ਜਾਣੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲਈ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ 9 ਵਜੇ ਖਾ ਲਈਏ ਤਾਂ ਫਿਰ 12 ਵਜੇ ਭੁੱਖ ਲੱਗਣੀ ਫਿਰ ਤੇ 3-4 ਵੱਜ ਜਾਣੇ ਨੇ तू 2 खा ला 3 खा ला ਨਹੀਂ 2-3 ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਸਿਹਤ ਵੇਖ ਲਓ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਵਾਂ ਤੇ ਬੜੀ ਗੱਲ ਇਹਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ 2 ਵਜੇ ਵੀ ਦੇ ਦੇ ਉੱਠ ਕੇ ਤੇ ਖਾ ਲੈਦਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਲੜਾਈ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ 9 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾਵਾ 9:30 ਵਜੇ ਰੋਟੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਅੱਗੋਂ 12-1 ਵਜੇ ਫਿਰ ਰੋਟੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂ ਹੁਣ ਖਾ ਲਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਿਹਾ 12 ਵਜੇ ना 12 बजे इकट्ठी दे दें रोटी नहीं लड़ाई को ख़त्म अभी करवाते हैं तो चलो जी मैंने इनकी करा दी अब इनकी सुलह और वैसे भी ये प्यार वाली लड़ाई है ये फिर भी मामा को ना ये खिला रहे वाह जी वाह क्या बात है ये देखें ये इनकी लड़ाई में भी प्यार है तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें तो अल्लाह हाफिज़।